बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरे तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। आज हम फिर हाजिर हैं अपनी एक नई वीडियो के साथ, जिसमें हम आपको दिखाएंगे 5 मिनट में गले की खराश, खांसी, नज़ला ज़ुकाम का इलाज कैसे किया जा सकता है, वो भी आसान तरह से और सस्ती चीज़ों से जो हर वक्त हमारे घर में मौजूद होती हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारी हर वीडियो में वही चीज़ इस्तेमाल होती हैं जो हर वक्त हमारे घर में मौजूद होती हैं और आसानी से मिल सकती हैं। देख सकते हैं आप, सबसे पहले हम लेंगे काली मिर्च, साबुत काली मिर्च जो कि हर वक्त हमारे घर में मौजूद होती है। ये हम ज़ीरा लेंगे, सफ़ेद जीरा, घर में इस्तेमाल होने वाला सफ़ेद जीरा। ये हम लेंगे अदरक के 3 छोटे छोटे पीस और हस्बे ज़रूरत नमक। अब देख सकते हैं मैं किस तरह बना रही हूँ 5 मिनट में गले की खराश, खांसी और ज़ुकाम, नज़ले का इलाज। सबसे पहले हमने लिया सफ़ेद ज़ीरा, 1 टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा, काली मिर्च 1 टेबल स्पून काली मिर्च ले रहे हैं हम, हस्बे ज़रूरत नमक, जितना आपको मुनासिब लगे उतना डालिएगा, और 3 अदरक के छोटे छोटे पीस। हमने इसमें 4 अशिया का इस्तेमाल किया है। देख सकते हैं आप, ज़ीरा, काली मिर्च, नमक और अदरक। अब इन चारों को हम एक पतीली में डालेंगे। इस तरह से हम एक पतीली में डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम 3 गिलास पानी और इसको 15 मिनट तक पकाएंगे। फिर मैं आपको बताऊंगी इसका कलर कैसे हो जाता है। 15 मिनट तक इन 3 गिलास पानी में इन चीज़ों को पकाएंगे और काढ़ा बनाएंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं हमने 3 गिलास पानी डाल के 15 मिनट काढ़े को इतना पकाया है कि ये अब सिर्फ 2 गिलास रह गया है। जब 2 गिलास रह जाए तो आप उतार लीजिएगा चूल्हे पर से। इसको फुल चूल्हे पे 3 गिलास पानी डाल के पकाना है। तो इसका कलर देख सकते हैं आप, इस तरह आ गया। अब फिर इसे इस तरह छान कर, इस तरह से छान लें और इसको 1 कप पी लें। 5 मिनट में आपके गले की खराश, खांसी, नज़ला ज़ुकाम का इलाज हो जाएगा। सस्ता, आसान इलाज, और ये कई दिनों की खांसी, 1 महीने तक की खांसी भी ख़त्म कर देता है। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को, और हमारी मज़ीद वीडियो देखने के लिए बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।